हाय फ्रेंड्स, माय यूट्यूब एंड इंस्टाग्राम वीडियोस को देखने के लिए आप मेरी वीडियो देखते होंगे और उस वीडियो में आपको साउंड कैसा अच्छा लगता है या बुरा आप बताइएगा। और मेरे चैनल में जाइए और ये साउंड सुनकर बताइए कैसा लग रहा है, आपको कैसी फीलिंग्स आ रही हैं। अच्छे से शेयर कीजिए, सुनिए।